बारिश की वजह से उधर ये सारे सूखे। हाँ माशाल्लाह दोस्तों, इस सुबह का नज़र है। हाँ माशाल्लाह दोस्तों, इस सुबह का नज़र है तो नज़र आना चाहिए। सुबह सुबह जी बारिश आ गई है। हाँ ये तकरीबन टाइम थी ना पे 4 टाइम थी ना पे गाना नहीं आने खड़े हैं। ते बारिश भी बहुत तेज है तो नज़र आना चाहिए। एक तो इतना ही प्यारा नज़ारा पेश करना पे सुबह सुबह बड़ी ही प्यारा जो है मौसम बन गया। मेरा चिन्ह चिन्ह पे ये मौसमी सूरत हाल है अल्हम्दुलिल्लाह, है तो सही है। लेकिन इन अब अगर मौसम ही में रह गया तो सैलाब का खतरा भी ठीक सकता है। हाँ थोड़ी टेंशन भी है कि सैलाब ना आ वजे। ये देखो तो सामने तो नज़र आंदा पियो पर नाला जो है वाहन पै गया सिचुएशन है। सुबह सुबह नज़ारा है। बारिश भी बहुत काफ़ी हद तक कहने खड़ी है, बहुत ज़्यादा बारिश है इस साइड से देखो। हाँ बारिश तो बहुत है तो बहरहाल मौसमी सूरत हाल अच्छी होने के बावजूद भी टेंशन भी है तो गर्मी तो ख़त्म थी गई है। लेकिन ये ना हो कि सैलाब ना आवे ते हुणे भी दे रहे 4 तो 5 मिनट टाइम पे बहरहाल देखो बारिश की सूरत हाल देखो कितना ही पानी वाला पे तो सामने। सर्च करो। हाँ ये हालात तो सामने है दोस्तों कि हमने 5 मिनट रहे बारिश के गए हैं तो ये सारे हालात थी भी है तो नजर आना पिया हमारे एक दिनों बारिश का सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा बारिश है। हाँ मौसमी सूरत हाल तो बड़ी प्यारी बनी खड़ी है। इंजॉय कराना है थोड़ी रोशनी थी आगे बाद दे रहा है इंजॉय करे तो बात तो कैसे मौसम की सूरत हाल बहरबान चल कैसे क्या थी ना पाए कितनी बारिश है कितनी नहीं है। अभी तक दस्ता वगैरह जो गाजर दे रहे हैं अभी आने हैं उधर है मतलब बाद दूसरे उधर है ना बहर सुबह सुबह दूसरों का थोड़ी केस ज़रा देखा कितनी बारिश है तो क्या क्या किया आता है सुबह में। तो बिल्ली मेरी बारिश को बच के तो सेफ जगह पे आ गई है। बिल्ली को पता ही बारिश इसमें बुढ़ न बना तो सब पहले पहले निकल जाता था।
हाँ दोस्तों, ट्रेन भी काफ़ी ठीक है, लेकिन बारिश की सिचुएशन अजीब में है। ठीक है, तो आपको बाहर दिखा रहा हूँ। बारिश बहुत ही तेज़ बारिश है ये। इतना अभी बाहर ना है दे, बहरहाल तो को घर की हालत पर दिखा दूँगा मैं। इस हद तक जो है बारिश बुरा हाल की है। ये चेक करो, बारिश की वजह से सारा जो है इतना पानी भर गया। लेकिन अभी भी अगर इतना बदल दिखे वजन, बदल बहुत ज़्यादा खनन था। देखो इस साइड से, देखो तो नज़र आ देता है उसमें। इस साइड से अभी भी बहुत ज़्यादा बदल वजन था। बारिश अभी भी आंधी खड़ी है, लेकिन देख लो कितनी बारिश अभी भी आंधी खड़ी है। ये दरख्तों की हालत है, दरख्त भी झुके खनन। ये चेक करो, इधर है बारिश की वजह से पानी था फुल भरी दिया है। हाँ, इस साइड से थोड़ी दिखा रहे हैं। स्टेशन देखो बाहर दी भी, एक बार सामने दिखता पे को पानी नजर आता है। बहुत ज़्यादा पानी है। लेकिन इस साइड से जो है ना अजी बदल में बदल, ये तो नजर आता पे कि ये बदल अजी वक्सन मतलब। ये इसमें सुबह सुबह बारिश आ गई है। ये बारिश की वजह से सूरत हाल बनी खड़ी है सामने है। आह, बड़ी बारिश है, बड़ी ही बारिश है। नहीं दोस्तों, सुबह जरी बारिश है, बारिश की वजह से तो सारा जो है पानी पानी नजर आता पे सी। हाँ, बहुत ज़्यादा बारिश है ये। तकरीबन ही घंटा पूरा मुसलसल बारिश आने रही है। चाहे बारिश की वजह से जरिए सारी सिचुएशन बड़े सामने है। बदल अभी भी खड़न था, मजीद भी बारिश आ सकती है। लेकिन इस साइड अगर देखा वजे तो इस साइड तो नजर आता है सूरज धीरे चमक ही पहुँच पे सूरज भी निकल आना है। जब सूरज निकल आया तो बाद जरा बारिश मुश्किल आती।
ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਸਾਰਾ ਸੁਬਹ ਦਾ सब तो प्यारा व्लॉग। उम्मीद करें तो सारा आज का व्लॉग पसंद आया उसी जो पसंद आए तो सारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कराए, घंटी देखने को लाजमी दबाए ताकि सारी आने वाली मज़ीद वीडियो सब तो पहले तुम्हारे तक पहुँचे। तो हम अस रेस्ट करने हैं तो बात मिलते इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग। तब तक किते अल्लाह हाफिज़।